الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم من الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم إلى الكعبين، صدق الله العلي العظيم. وبلغنا سيدنا بالعمل الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اس سے پہلے ایک ہمارا پروگرام ہوا تھا جس میں نماز کا طریقہ اور نماز کے احکامات کے تعلق سے ہم نے بات چیت کی تھی، اور تب لوگوں نے اس پروگرام کی اہمیت کو سمجھا اور اسے اچھا پسند کیا. تو ایک اور پروگرام یعنی ایک ارادہ کیا تھا کہ آئندہ بھی اس طرح کے پروگرام ہم کریں گے. ہر اتوار کو بعد نماز عشاء تفسیر ہوتی ہے، اس میں تو اتنے لوگ نہیں آتے، لیکن کم از کم اس طرح کے پروگرام ہو کہ جس میں مسائل سکھائے جائیں. تو اس طرح کا ایک پروگرام ہم نے سیٹ کیا، اور آج وضو اور غسل کے احکامات کے تعلق سے یہ ہم نے محفل منعقد کی ہے، جس میں احکامات وضو بیان ہوں گے انشاءاللہ، اور وضو اور غسل کے طریقے اور اس کے تعلق سے جتنے بھی احکامات ہیں وہ بیان ہوں گے انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم، اے ایمان والو جب تم نماز پڑھنے کا ارادہ کرو، یعنی جب تم نماز پڑھنا چاہو، تو سب سے پہلے اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت، اپنے چہرے کو، پورے چہرے کو اور اپنے ہاتھوں کو کوہنیوں سمیت، سر کا مسا اور پیروں کو ٹخنوں سمیت یہ دھوئیں. یہ چار اعضاء کا ذکر اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا، جب ان چار کا ذکر فرمایا تو یہ ہو گئے فرض. اب یہ طہارت نماز کی ایک اہم شرط ہے، نماز اہم العبادات ہے اور اس کی سب سے اہم شرط جو ہے وہ ہے طہارت. بغیر پاکی کے بندہ نماز پڑھنے کے قابل اور لائق نہیں ہو سکتا، یہاں تک کہ بعض علماء فرماتے ہیں، بعض نہیں سب کا اتفاق ہے اس پر، علماء فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے جان بوجھ کر بغیر طہارت کے، بغیر وضو یا غسل کے، اگر کسی نے جان بوجھ کر نماز پڑھی تو بندہ کافر ہو جائے گا، کہ اس نے عبادت کی توہین کی، اس نے عبادت کی توہین کی. اگر جان بوجھ کر ایسا کیا تو یہ کافر ہو جائے گا، اور اگر بھول سے ہو گیا تب تو پھر اگر یاد آ جائے تو وضو اور غسل کر کے پھر اسے نماز کو دہرانی ہوگی. بہرحال تو یہ طہارت جو ہے نماز کی اہم شرط ہے، اور پاکی حاصل کرنا ہر بندے کے لیے ضروری. اب یہ پاکی حاصل کرنا دو طرح کی، دو ٹائپ کی ہوتی ہے، ایک طہارت صغرا، ایک طہارت کبرا. ایک چھوٹی صغرا یعنی چھوٹی طہارت، اور طہارت کبرا یعنی بڑی طہارت. تو جیسا حد سے ہوگا، تو حد کی بھی دو قسمیں ہوئی، ایک حد سے اصغر اور ایک حد سے اکبر. ایک چھوٹا حد یعنی ایک چھوٹی ناپاکی، اور ایک بڑا حد یعنی بڑی ناپاکی. اب جو یعنی ہمارے وہ چیزیں جو وضو کو توڑتی ہیں اور جس سے وضو کرنا ضروری ہوتا ہے وہ ہے حد سے اصغر، اور جن سے غسل کرنا فرض ہو جاتا ہے وہ ہے حد سے اکبر. تو وضو کن کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے اس پر بھی ہم بات کریں گے انشاءاللہ. پہلے میں وضو کا طریقہ بتا دوں، اللہ نے چار چیزوں کا ذکر قرآن میں فرمایا، اس کے علاوہ جو چیزیں ہیں وہ سب سنت ہیں، وہ ساری کی ساری سنتیں ہیں یا مستحبات ہیں، یا تو سنت ہیں یا مستحبات ہیں. ہمیں مکمل وضو سنتوں کی ادائیگی اور اس کے آداب و مستحبات کے ساتھ ادا کرنا چاہیے تاکہ اس کا ثواب ہمیں مل سکے، اور ویسے بھی سنت کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے، سنت پر عمل پیرا ہونا چاہیے، اور جب سنت پر عمل کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر ہمیں اجر و ثواب عطا فرمائے گا. تو اللہ نے جو چار اعضاء کا بیان فرمایا، اس میں سب سے پہلے فاغسلوا وجوہکم، تم اپنے چہروں کو دھلو. اب یہ چہرہ کتنا، علماء فرماتے ہیں بال اگنے کی جگہ سے لے کر، یعنی جہاں سے بال اگتے ہیں، اس جگہ سے لے کر تھوڑی کے نیچے تک، یہ تھوڑی
उसके नीचे तक, तो बाल उठने की जगह से लेकर थोड़ी के नीचे तक और एक कान की लौ से लेकर दूसरे कान की लौ तक, ये उसके दायरे में जितना हिस्सा है ये पूरा चेहरा है, ये पूरा चेहरा। और इस पूरे चेहरे को धोना फर्ज है, और धोने का मतलब ये होता है कि उसके बाल बाल पर हर जगह पर, हर जगह पर कम से कम दो कतरे बह जाए, दो कतरे बह जाए। ऐसा ना हो कि हमने यूं लगा लिया, गीला हाथ से यूं लगा लिया और वो जगह गीली हो गई, तो कहते इसको धोना नहीं कहेंगे, ये तो मसा हो गया। तो धोना ये कि उससे कतरा बहे, यानी यहां से कतरा बह जाए, बह जाए। तो ऐसे यानी कम से कम एक मर्तबा पूरे चेहरे पर से पानी बहना फर्ज है, फर्ज है। और तीन मर्तबा हम धोते हैं, ये तीन मर्तबा सुन्नत है। तो चेहरा बाल उगने की जगह से लेकर थोड़ी के नीचे तक। अब अगर किसी के बाल बहुत ज्यादा ऊपर से, यानी या तो होता है कि झड़ गए, यहां से टकला हो, यानी इतना पूरा टकला हो गया, झड़ गए, तो उसके लिए भी जहां बाल उगने की जगह है वहीं से चेहरा शुमार होगा, वहीं से उसको धोना है। इसी तरह कोई यानी पूरा टकला हो, उसके बाल उगते ही ना हो, कभी बाल आते ही ना, इसको हम अपनी जबान में अरबी में उससे असला कहते हैं, असला, कि कभी उसके बाल उगे ही नहीं सर पर, या पहले थे लेकिन ऐसे झड़ गए कि अब सफा छट हो गया, बिल्कुल मामला साफ है, अब बाल उगने का कोई चांस नहीं है, पूरे सर में कहीं बाल नहीं। तो ऐसे भी लोग, या जिनके बाल पीछे से उगे हुए हो, ऐसे भी लोग, सबके लिए हद ये है कि आम तौर पर आम लोगों के जहां से बाल उगते हैं वहां से लेकर थोड़ी के नीचे तक ये चेहरा है। अब अगर किसी के बाल यहाँ नीचे से उगे हुए हो, बहुत ज्यादा बाल यहाँ तक बाल आए गए, यहाँ तक आ गए और यहाँ से उगे हुए, पूरा ये सब बालों से भरा हुआ, तो अब उसके लिए तो इन बालों की जड़ में पानी पहुंचाना भी फर्ज होगा, बालों के नीचे जो चमड़ी है उसे धुलना भी उनके लिए फर्ज है, ऐसे लोगों के लिए। और जिनके यानी ऐसे बाल नहीं है, हमारे जैसे नॉर्मल आप जैसे लोग हैं, तो उनके लिए बाल उगने की जगह से लेकर थोड़ी के नीचे कर नीचे तक और एक कान की लौ से लेकर दूसरे कान की लौ तक, ये पूरा चेहरा धुलना हमारे लिए वुजू में फर्ज है। इस पूरे चेहरे में अगर जरा सी भी जगह पानी बहे बगैर की रह गई तो फिर आपका वुजू नहीं होगा। या कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो दोनों हाथ में पानी लिया उसके बाद मारते आंख पर है या यहां पर है और फिर उसको ऊपर चढ़ा देते हैं, तो ऐसा करने से भी आपका वजू नहीं होगा। यानी पानी लेकर मुंह पर या आंख पर मारने के बाद फिर इसे यहां से ही ऊपर चढ़ा कर फिर यहां से ले जाते, ऐसा नहीं। आपको पानी ही यहां से ऊपर से डालना है ताकि वो पूरे चेहरे पर बह जाए, आपको पानी लेकर यहां से डालना है ताकि वो पूरे चेहरे पर बहे, और जरा बराबर भी, एक बाल के बराबर भी जगह बाकी न बचे। अब अगर किसी की दाढ़ी है तो अगर वो दाढ़ी हल्की सी है, छिद्री छिद्री दाढ़ी, यानी हल्की दाढ़ी है, बहुत ज्यादा घनी नहीं है, हल्की दाढ़ी है, तो फिर उसके लिए चमड़ी तक पानी पहुंचाना जरूरी है, चमड़ी तक पानी पहुंचाना जरूरी है, तो उसको तो पानी ले लेकर अंदर डालना पड़ेगा अच्छे से अंदर तक पानी पहुंच जाए, इस तरह से। और अगर किसी की दाढ़ी बहुत ज्यादा घनी है तो उसके लिए जिल्द तक यानी चमड़ी तक पानी पहुंचाना जरूरी नहीं है। अलबत्ता जो बाल इस तरह करने से अब जो बाल यहाँ रह जाते इतने बालों को धुलना जरूरी है, जो लटकते बाल हैं उनका धुलना भी जरूरी नहीं, धोना अच्छी बात है लेकिन धोना जरूरी नहीं है। जो फर्ज है वो ये कि अगर हम इस तरह उसे नीचे गले के पास दबा दें, अब जितने बाल यहाँ रह जाते इतने बालों का धुलना हमारे लिए फर्ज है, ये धुलना फर्ज है। तो अब जब बाल धुलेंगे तो बाल की जड़ से लेकर नाक यानी जिसकी छिद्री दाढ़ी है उसके लिए तो सब धुलना जरूरी हो जाएगा। तो और घनी दाढ़ी वाला है तो उसके लिए अंदर तक पानी पहुंचाना जरूरी नहीं, इसलिए कि वो फिर बहुत परेशानी हो जाएगी, बहुत सख्त और मुश्किल मसला हो जाएगा, इसलिए उसके लिए इतना अंदर तक जाने की जरूरत नहीं है। इसी तरह से बंदा जो है अपने चेहरे में मुंह धोते वक्त अगर उसने मुंह होंठ दाब लिए, दबा लिए, भींच लिए और ये जो हम नॉर्मल रखते हैं और उस वक्त जितना हिस्सा खुला रहता है वो अगर दब गया और उसने कुल्ली भी नहीं की, अगर कुल्ली करेगा तो उतना हिस्सा तो धुल जाएगा, लेकिन अगर कुल्ली नहीं की और सिर्फ मुंह धो लिया और चूंकि यानी ऐसा है कि कुल्ली करना, नाक में पानी डालना, ये सब सुन्नतें हैं, अगर किसी ने ये सब ना किया, सिर्फ चेहरा धोया, हाथ धोकर चेहरा धोया और दोनों हाथ धो लिए, सर का मसा कर लिया, दोनों पैर टखनों समेत धो लिए, तब भी वुजू हो जाएगा,
बंदा नमाज पढ़ सकता है। ये और बात है कि उसे यानी उतना सवाब नहीं मिलेगा जितना उसे सवाब मिलता, लेकिन नमाज के लायक वजू हो जाएगा और उससे नमाज भी अदा की जा सकती है। तो अब अगर किसी ने कुल्ली नहीं की और होंठ भींच लिए थे, दबा लिए थे कि जो हिस्सा नॉर्मल खुला रहता था वो भी अंदर दब गया था, तो उस सूरत में अगर वो हिस्सा होंठ का अगर गीला ना हुआ, पानी ना बहा उस पर से, तब भी वजू नहीं होगा। इसी तरह आँखें भी दबाकर बंद कर दी और अगर वो यानी इसके पपोटों पर पानी ना बहा सही से या खुश्क रह गए तो फिर हमारा वजू नहीं होगा, उस सूरत में भी वजू नहीं होगा। और इसी तरह हमारी ये जो पलकें हैं, हमारी पलकें यानी कि आँखों पर जो बाल लगे हुए, इन पलकों के हर बाल को धोना फर्ज है। अब वो नहीं कि पकड़ कर एक एक बाल धोना तो नहीं है, लेकिन ये कि ऐसा धोए कि उसके सारे बाल भीग जाए, उन पर पानी बह जाए, तो पलकों के हर बाल, यहाँ तक कि उस पर अगर आँख से निकला हुआ कीचड़ या कुछ ऐसा लगा हुआ हो तो उसे निकाल कर उसे छुड़ा कर, बहुत से लोग सोकर उठते हैं सुबह सुबह मैल जमा हुआ होता है, अब वो मैल अगर उसकी यानी पलकों पर भी चिपक गया है और उसने धोया और वो मैल वहीं पर लगा रहा, वो चिकनाहट वहीं लगी रही, तो उसका वजू नहीं होगा। तो उसे छुड़ाना ये हम पर ज़रूरी और फ़र्ज है, इसे निकालना ज़रूरी। इसी तरह आँखों के कौवे में यहाँ अगर मैल जमा हुआ है तो इसे भी निकालना हमारे लिए ज़रूरी। हाँ, अगर सुरमा लगा हुआ है उसे निकालने की ज़रूरत नहीं है, अगर निकालें तो अच्छी बात है, लेकिन अगर नहीं निकालते हैं हम, चूँकि सुरमा लगाते हैं लगाने के लिए, निकालने के लिए तो नहीं, तो हर वजू में हम उसको निकालेंगे नहीं कि हर वजू के बाद लगाएं, तो अगर वो सुरमा लगा हुआ है तो कोई हर्ज नहीं, लेकिन अगर सुरमा नहीं है, कुछ मैल वगैरह है, तो फिर अब उसे पलकों से छुड़ाना या यहाँ से बिल्कुल साफ कर लेना कि वहाँ न रहे और पानी पहुँचे, ये ज़रूरी है। इसी तरह औरतें नथनी पहनती है, नाक की नथनी पहनती है, तो इस नाक की नथनी का सुराख अगर बंद ना हो तो उस सुराख के, एक तो होता है कि सुराख धीरे धीरे बंद हो जाता है, अगर बंद हो गया तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन अगर बंद नहीं है तो उसके अंदर भी पानी बहाना, उसके अंदर भी पानी पहुँचाना ये फ़र्ज है, ये ज़रूरी है। अगर वहाँ पानी ना पहुँचा तो औरत का वजू नहीं होगा। इसी तरह औरतों ने अगर नाक कान वगैरह में पहने हुए तो उनके लिए, हाँ कि कान तो खारिज है उसमें नहीं है, लेकिन अगर और यानी नाक में पहना हुआ है तो ये मसला नाक के लिए, या किसी आजकल यानी मर्द जो है यहाँ पहनते हैं, यहाँ पहन लेते हैं या पलकों पर या जहाँ भी पहने हो उन्होंने, बहरहाल तो अगर वो हिस्सा वजू में धोना फर्ज है और वहाँ पर इस तरह की चीज़ें, तो अंदर सुराख में भी पानी पहुँचाना ज़रूरी, तो औरत के नथ में पानी पहुँचाना ज़रूरी। अगर वो सुराख बड़ा है तो पानी बहाए, और अगर बड़ा नहीं है तो पानी बहाते वक्त उस नथ को हिला दे, पानी बहाकर उसे हिला दे, ताकि वो नथ गीली होकर, वो पानी गीली नथ जो है वो अंदर से गुजरेगी तो अंदर का हिस्सा गीला हो जाएगा, तो ये आपका तब जाकर वजू हो जाएगा। इसी तरह खैर वो आगे यानी अंगूठी वगैरह या छिल्ले वगैरह ये पहने हो तो उसका मसला हाथ धोने में आ जाएगा। तो मैं बताई दूँ कि हाथ, इसी तरह हाथ में अगर आपने अंगूठी पहनी हुई है और अंगूठी ढीली ढाली है कि उसके नीचे आप वजू करते हो तो पानी नीचे से चला ही जाता है, इतनी ढीली अंगूठी है, तब तो उसमें कोई हर्ज नहीं, आपको हिलाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन मुस्तहब यह है कि आप फिर भी हरकत दे दो, फिर भी हिला दो, यूँ हिला दो। और अगर वो टाइट है तब तो हिलाना फ़र्ज है, कि अगर टाइट होगी तो आपने हाथ धोया उसके नीचे अंदर नीचे, चूंकि टाइट है इसलिए उसने पानी को जाने ही नहीं दिया, पानी गया नहीं, तो आपका वजू नहीं होगा। तो इसे हरकत देना, अब अगर टाइट होगी तो आपको हरकत देना फ़र्ज है, अंगूठी को आप हरकत दीजिए ताकि इसके नीचे तक यानी आप थोड़ा सा इधर उधर हटाएंगे हिलाएंगे तो पानी नीचे की जगह में भी पहुंच जाएगा। इसी तरह औरतों ने यानी चूड़ी या बहुत से लोग पैरों में धागा बांधते हैं, किसी बीमारी की वजह से उन्हें टाइट धागा बांधते हैं, इतना टाइट बांधते हैं कि उसके नीचे से पानी नहीं जाता। बाज़ लोग कुछ यानी वो छल्ला पहनते हैं, वो रिंग पैरों में पहनते, किसी बीमारी की वजह से पहनते हैं, और वो भी इतनी टाइट होती है कि उसके नीचे भी पानी नहीं जाता। अगर ऐसे पानी में पैर रख दो तो पानी यानी पानी बहाया आपने तो उसके नीचे पानी नहीं जाएगा, तो ऐसी चीज़ों को भी हरकत देना ज़रूरी है, उस धागे को भी हिलाकर उसके नीचे पानी पहुँचाना ये आप पर फ़र्ज है। तो मेरा ये यानी कि चेहरे का मसला था। इसी तरह किसी की बड़ी बड़ी मूछें हैं, घनी हैं और बड़ी बड़ी हैं, घनी मूछें हैं और बड़ी बड़ी मूछें हैं, तो फिर उसके बालों के नीचे तक पानी पहुंचाना, मूछ हटाकर पानी पहुंचाना ये ज़रूरी है, अगर पानी ना पहुंचा तो आपका वजू नहीं होगा। तो अगर घनी मूछें हों और बड़ी हों कि जिसने होठों को भी छुपा लिया हो, कुछ लोग ऐसा रखते हैं कि होठ भी छुप जाते हैं इतनी नीचे तक होती है, तो उनके लिए तो मूछों को हटाकर ये लबों को धोना और इसके नीचे का हिस्सा धोना ये सब ज़रूरी है।
वहाँ तक पानी पहुँचाना जरूरी। अगर हल्की सी मूंछ है तब तो हम वैसे ही पानी डालेंगे तो अंदर तक पानी पहुँच जाएगा। बहरहाल इसी तरह से वो यानी कि दाढ़ी के अगर बाल घने हैं तो फिर दाढ़ी में खिलाल करना के पीछे से गले की तरफ से उंगली डालकर बाहर आगे की तरफ निकालना। अगर घनी दाढ़ी हो तो मेरी तो इतनी सब है ही नहीं, लेकिन जिनकी बिल्कुल घनी दाढ़ी होती है तो उनके लिए इस तरह खिलाल करना ये उनके लिए सुन्नत है, जरूरी नहीं, सुन्नत है कि अगर करें तो अच्छी बात है। बहरहाल ये था चेहरे का मसला कि चेहरे में इस तरह से यानी आपको धोना है कि पूरा चेहरा आपका धुल जाए। दूसरा आपको हाथ धोना है और हाथ में उंगली की पोर से लेकर के उंगली की पोर यानी ऊपर के हिस्से नाखून से लेकर के कोहनी के ऊपर तक यानी कोहनी अंदर आ जाए, कोहनी का हिस्सा जो है वो अंदर आएगा, कोहनी के ऊपर का भी जरा सा भी हिस्सा अगर रह गया तो आपका वजू नहीं होगा। बहुत से लोग जल्दी से वजू किया, हाथ मारा या यूं हाथ तीन मरतबा चुल्लू, अच्छा चुल्लू का एक मसला मुझे अभी याद आ रहा है तो बता ही देता हूँ, हो सकता है बाद में भूल जाऊँ। चुल्लू का मसला ऐसा है कि तीन यानी तीन चुल्लू से आसा धोना जरूरी नहीं है, आसा को तीन मरतबा धोना जरूरी है, तीन चुल्लू से आसा धोना जरूरी नहीं, आसा को तीन मरतबा धोना ये सुन्नत है। यानी सुन्नत जो तरीका वो ये कि तीन चुल्लू से आसा धोना सुन्नत नहीं बल्कि हर अज़्व को तीन मरतबा धोना सुन्नत। यानी मिसाल के तौर पर आपने पानी लिया और एक बार डाला, तो एक बार डाला ना आपने चुल्लू से तो पानी यहाँ वहां यहाँ तक आया, अभी थोड़ा रह गया तो अभी एक बार हुआ नहीं आपका, अभी आपका एक बार नहीं हुआ, और पानी आपने लिया और इधर उधर तक पहुंचाया पूरा हाथ यहाँ तक हो गया तब जाकर एक बार हुआ, अगर जो दो तीन चुल्लू लगे उसमें तो एक बार हुआ। फिर आपने चुल्लू चुल्लू से लिया, आजकल तो नल है तो बहुत से लोग तो ऐसे ही हाथ मार देते हैं, हाथ मारने में भी यानी अगर हाथ धोते हैं तो सुन्नत तरीका ये है कि आप नीचे से इधर न धोएं बल्कि इधर से यानी उंगलियों की तरफ से शुरू करके कोहनियों की तरफ जाए और इस तरह और धोएं इस तरह कि उंगलियों से लेकर यानी नाखून से लेकर कोहनियों तक जरा भी एक बाल के बराबर भी कोई हिस्सा खुश्क न रहे। उसमें मुस्तहब ये है कि आप गीला हाथ पहले अपने खासतौर पर ठंडी के मौसम में जब वजू करें तो गीला हाथ पहले अच्छे से मसल दें, तेल की तरह चुपड़ लें ताकि वो जो हमारी रुमांटी है ये जो बाल हैं वो अगर ठंडी की वजह से पानी ठंडा लगा तो खड़े हो जाते हैं और जब खड़े हो जाते हैं तो फिर पानी उस पर से सही से गुजरता नहीं है, तो इसलिए पहले गीला कर ले अब उसको धोए ताकि पानी हर जगह से बराबर बराबर बह जाए, आसानी के साथ बह जाए। तो ये कोहनियों समेत हमारे हाथों को धोना फ़र्ज़ है, अगर एक बाल के बराबर भी बाकी रहा तो वजू हमारा नहीं होगा। और जितने भी वो मैंने बताया कि उसने अगर गहने पहने, औरत ने कोई गहना पहना हो या चूड़ियाँ पहनी हो चाहे कांच की हो चाहे लाख की पहनी हो, आजकल तो इमिटेशन ज्वेलरी चलती है जो पहनना जायज़ नहीं है, चाहे गले में पहने हो चाहे कान में पहने हो चाहे हाथ में पहने हो, ये इमिटेशन ज्वेलरी जो है ये सब पहनना जायज़ नहीं है, ये नकली ज्वेलरी। आप पहन यानी औरतों के लिए सोना चांदी जायज़ है, कांच की चूड़ियाँ मिट्टी और लकड़े की ये जायज़ है, ये सब जायज़ है, लेकिन ये कि इमिटेशन जो आजकल फैशन में है वो जायज़ नहीं है, उनके लिए पहनना भी जायज़ नहीं है। मर्दों के लिए तो वैसे ही जायज़ नहीं लेकिन औरतों के लिए भी ये पहनना जायज़ नहीं। बहरहाल तो जायज़ तरीके के जेवर हों चाहे नाजायज़ तरीके के जेवर हों, अगर वो इतने तंग हों टाइट हों कि उनके नीचे पानी ना पहुँचता हो तो उन्हें हरकत देकर पानी नीचे तक पहुँचाना, बहुत सारी चूड़ियाँ भर कर पहनी हुई है तो उनके नीचे बड़ी एहतियात बरतनी ज़रूरी होगी कि उनके नीचे तक भी पानी पहुँच जाए। और इसी तरह से हाथ की ये घाइयाँ इनके अंदर भी पानी पहुँचाना ज़रूरी है। हम यानी किसी की हमारे हाथ तो बड़े खुले हैं कि इनके जगह इसके बीच में बहुत जगह है कि हम जब हाथ धोते हैं तो पानी ऑटोमेटिक अंदर पहुंच ही जाता है, लेकिन अगर किसी की बॉडी है और उसकी ये घाइयाँ जो है वो टाइट है बिल्कुल इस तरह के यानी हाथ है कि ये खोलता है तब ये घाइयाँ बहुत टाइट रह जाती है तो हो सकता है कि उसके अंदर पानी ना पहुँचे। तो अब सुन्नत ये अगर पानी ना पहुँचता हो ना तब तो खिलाल करना उसके लिए, बगैर खिलाल के पानी ना पहुँचता हो तो खिलाल करना फ़र्ज़ होगा, और अगर बगैर खिलाल के हरकत देकर या किसी तरह पानी बहाकर अंदर पानी पहुँच जाता है तो अब खिलाल करना उंगलियों का ये सिर्फ सुन्नत होगा। तो बहरहाल उंगलियों की घाइयों में भी पानी पहुँचाना ये हमारे लिए ज़रूरी है। इसी तरह नाखून के अंदर जो हिस्सा बगैर यानी चिपका हुआ नहीं है खुला हुआ हिस्सा है उसमें भी पानी पहुंचाना जरूरी है, नाखून के अंदर का हिस्सा जो खुला हुआ है ये हिस्से में पानी पहुंचाना फर्ज है, जरूरी है।
हाँ अलबत्ता आटा गूंदने से, आटा गूंदने औरतें आटा गूंदती है, या बेकरी में काम करने वाले बिस्किट का या रोटी का आटा गूंदते हैं, होटल में काम करने वाले मर्द हों चाहे घर में काम करने वाली औरतें हों, जिसका काम ही ये है, तो उनके नाखूनों में अगर आटा हुआ तो उसमें कोई हर्ज नहीं है, उनका वुजू हो जाएगा। हमारे अगर नाखूनों में आटा रहेगा तो हमारा वुजू नहीं होगा, हमारा तुम्हारा काम नहीं है वो, और हमारे हाथ में अगर कभी यानी आटा रह गया तो हमारा वुजू नहीं होगा। लेकिन औरतों का जिनका काम है किचन में काम करना, रोटियां बनाना, या जो बेकरी या होटलों में काम करते हैं, आटे में काम करते हैं और आटा उनके अंदर रह जाता है, उनके लिए कोई हर्ज नहीं है, उनका वुजू हो जाएगा। इसी तरह अगर हमारे जिस्म पर जहाँ आज़ा वुजू को धुलना ज़रूरी है वहाँ अगर पैंट लग गया, कलर पैंट, अगर ये पैंट लग गया तो उसे छुड़ाए बगैर हमारा वुजू नहीं होगा। हमारे हाथ में पैंट लग गया तो जब तक हम उसको धो ना दें हमारा वुजू नहीं हो सकता। लेकिन जिनका काम ही पेंटिंग का है, जो पेंटर है, घरों में पेंट करते हैं, उनके लिए माफ है, उनका वुजू यानी पैंट के साथ भी उनका वुजू हो जाएगा, है ना। उनके लिए ये छूट है कि वो अगर पैंट वाले हैं, चूना लगा हुआ है या गारा मिट्टी सीमेंट वगैरह वो उस पर लगी हुई है और उसमें उन्होंने वुजू किया और वो रह गए, तब भी उनका वुजू हो जाएगा, लेकिन हमारा वुजू नहीं होगा क्योंकि ये हमारा काम नहीं है। तो इसीलिए जितने रंगरेज हों या खाना बनाने वाले हों, इस तरह के, या कोई लिखने वाला कातिब है तो उसके हाथ में स्याही चिपक जाती है या रह जाती है, तो उसके लिए अकाउंटेंट है, बहुत लिखता है, पूरा दिन बेचारा बैठ कर लिख करता है, उसके हाथ में स्याही आ जाती है, लग जाती है, तो उसके लिए माफ़ है। और जो लोग ऐसे नहीं हैं तो फिर उनको स्याही छुड़ा कर वुज़ू करना होगा, पानी पहुँचाना होगा, ठीक है। तो बहरहाल इस तरह से यानी हाथों को और यानी उंगलियों की करवटें, ये करवटें आजू बाजू के हिस्से और उनकी घाइयाँ नाखूनों के अंदर वगैरह, इन तमाम जगहों पर पानी पहुंचाना हमारे लिए ज़रूरी है। इसी तरह अगर किसी की पांच की जगह छह उंगली हो, किसी की पांच उंगली की जगह छह उंगली हो, एक छठी उंगली हो इधर हो या इधर हो, तो उस छठी को भी धोना फर्ज है, उस छठी उंगली को भी धोना फर्ज है। इसी तरह से अगर किसी के दो हाथ हो, अगर दो हाथ हैं, अगर मुंडे से दोनों हाथ हैं तो जो हाथ काम का हो उस हाथ को धोना फर्ज है, उस हाथ को धोना फर्ज है जिससे काम होता हो, और जो काम का हाथ हो उससे पूरा धोना फर्ज है। लेकिन अगर किसी का यानी हाथ यहाँ से जॉइंट है या दूसरा हाथ निकला हुआ है, तो अगर जितना कोहनी के ऊपर तक जो धोना फर्ज है वहाँ अगर कोई हिस्सा निकला हुआ है तो फिर दूसरे को भी धोना फर्ज होगा, उसके साथ साथ उसे भी धोना, या कुछ चमड़ी ज्यादा की निकली हुई हो उसे भी धोना, हाथ में है तो अब उसे भी धोना फर्ज होगा। तो ये यानी दोनों यानी हमारे दोनों हाथों को नाखून से लेकर के हमारे कोहनियों समेत धोना फर्ज। अच्छा, इसमें एक यानी सुन्नत ये है, अल्लाह के रसूल के हदीस में का सरकार फरमाते हैं कि जो चाहे कि कयामत के दिन उसकी रोशनी ज्यादा हो उसे चाहिए कि वो अपनी रोशनी ज्यादा करे। मतलब ये कि आज़ा वुज़ू में कोहनी के ऊपर तक धोना ज़रूरी है, ये फ़र्ज़ है, लेकिन आप थोड़ा और ऊपर चले जाओ ताकि कयामत में यहाँ तक चमको, यहाँ तक चमकने के बजाय यहाँ तक चमको, इतना चमको। इसी तरह पैर टखनों के ऊपर तक धोना ज़रूरी, थोड़ा और ऊपर पिंडली तक यानी आधे पैर तक धो लो ताकि वहाँ कयामत में सिर्फ तुम्हारे टखनों तक ना चमके, पिंडली तक चमके। तो एक तो ये कि आप देखें घोड़े को, देखें घोड़े के पैर में इतना इतना सफेद हो और इतना इतना सफेद हो, दोनों में फर्क यानी वो दूर से बिल्कुल चमकता नजर आया। तो वैसे कयामत में आसाए वुजू की वजह से यानी आसाए वुजू हमारे जो है वो आसारे वुजू से चमक रहे होंगे, रोशन होंगे। ये उम्मत की खसूसियत है, इस उम्मत को अता किया गया। तो बहरहाल ये हम थोड़ा थोड़ा ज्यादा ही करें, कंजूसी ना करें। और जिसके यानी के बहुत ज़्यादा बाल हों हाथों पर, बहुत घने और ज़्यादा बाल हों, तो फुकहा फरमाते हैं, अलमा फरमाते हैं कि उसे चाहिए कि बालों को साफ कर दे ताकि पानी का ज़्यादा इसराफ ना हो, फजूल खर्ची ना हो। यानी गुस्ल में अगर सीने पर बहुत पूरा भरा हुआ है, पुष्ट पर पीठ पर पूरा भरा हुआ है, तो कहते हैं फिर पानी ज़्यादा यूज़ होगा, तो फजूल खर्चे यानी ज़्यादा इस्तेमाल होगा। तो पानी कम इस्तेमाल करने के लिए आप उन्हें बालों को साफ़ कर दें ताकि ये ज़्यादा अच्छा, अगर कोई नहीं करता तो कोई गुनाह भी नहीं है। लेकिन ये यानी फुकहा ने ये एक मशवरा दिया। इसी तरह तीसरा फ़र्ज़ है वजू का, वो है सर का मसा करना। सर का मसा करना हमारे नज़दीक, सबके नज़दीक अलग अलग है, हमारे नज़दीक जो है चौथाई सर का मसा करना फ़र्ज़, यानी कि चार सर के चार हिस्से करो तो एक हिस्से का मसा करना ये फ़र्ज़ है। और मसा का मतलब ये है कि गीला यानी तर हाथ जो है वो फिर जाए। अब हम मसा करें, अगर हमने बस इतना रख लिया हमारा मसा हो गया, गीला हाथ अगर हमने सिर्फ इतना रख लिया मसा हो गया,
ये मसा इतना फर्ज है, इतना मसा करना हमारे नजदीक फर्ज है, ये चौथा ही हिस्सा है, इतना फर्ज है। इमाम मालिक के नजदीक तो पूरे सर का मसा करना फर्ज है, और इमाम शाफी फरमाते मुतलक सर, बस आपने यानी टोपी पहने पहने यही यूं कर दिया ना, तब भी आपका मसा हो जाएगा। यहीं से अगर इतना कर दिया या यहाँ इतना कर दिया, हाथ लगा दिया गीला हाथ, तो आपका मसा हो जाएगा। ये इमाम शाफी के नजदीक, इमाम मालिक के अंदर पूरा सर, लेकिन हमारे नजदीक चौथाई सर का मसा। उस पर भी हदीस है, हम क्यों चौथाई सर का कहते हैं, उस पर हदीस है, लेकिन यहाँ अभी दलील की बात नहीं, अभी तरीके की बात है। तो अब ये चौथाई सर का मसा करना फर्ज है कि उसके बगैर तो वुजू होगा ही नहीं, लेकिन पूरे सर का मसा करना ये सुन्नत है, सवाब ज्यादा होगा कि पूरे सर का मसा करें। और मुस्तहब तरीका ये है, उसका मुस्तहब तरीका ये है, सुन्नत ये कि पूरा सर का मसा करें। अब कैसे भी करें, पूरे सर का करें, आप चाहे इस तरह पूरे इसमें सर में कर दें, तब भी आपका आपकी सुन्नत तरीका यानी आपका अदा हो जाएगा। लेकिन मुस्तहब तरीका ये है कि आप गीला हाथ लें, और हाथ गीला करने के बाद इन तीन उंगलियों को, दोनों हाथ की इन तीन उंगलियों, ये यानी शहादत की उंगली और अंगूठा, ये दोनों अलग रखें, तीन उंगलियों को मिला दें, और मिलाने के बाद अब आप जो है यहाँ से हाथ यहाँ रख कर शुरू करें और यहाँ से बूदी तक यानी पीछे तक ले जाएं, पीछे तक, फिर यहाँ से अब वापस यहाँ लाएं, यूँ लाएं, ये जो हिस्सा बाकी था हमारा, यहाँ से हम यूँ ले गए, अब ये जो हिस्सा बाकी है उससे हम यहाँ से वापस यहाँ लाएं, यूँ ये लाएं, यूँ ले गए, यहाँ से यूँ लाएं, और उसके बाद जो है अब ये शहादत की उंगली बाकी रह गई, ये अभी गीली है, उससे हम कान का मसा करें, कान का मसा करें, और फिर उसके बाद अंगूठे बाकी रह गए तो कान के पीछे के हिस्से का मसा करें। ये मुस्तहब तरीका। अब उसके बाद अभी उंगलियों के यानी हाथ की ये उंगलियाँ पुष्प ये बाकी है, तो उससे हम गर्दन का मसा करें, ये गर्दन का यूँ मसा करें, बस इतना इतना, कोई यहाँ तक ले आए ये नहीं। गले का मसा करना मकरूह है, गले का मसा करना यानी यहाँ गले का मसा करना ये मकरूह है, आपको सिर्फ गर्दन का मसा करना है, यहाँ तक मसा करना, बस ये हो गया, ये है मुस्तहब तरीका। लेकिन आपने अगर सिर्फ यानी इतना भी छोड़ करके छोड़ दिया ना, इतना बस यूँ करके वापस टोपी पहन ली और फिर आगे वजू यानी पैर धोने लगे, तब भी आपका वजू हो जाएगा, आपका वजू हो जाएगा। लेकिन सुन्नत तरीका और सवाब ज्यादा उसमें कि हम पूरा इस तरह से यानी तरीके से हम करें, और कानों का मसा करना, कानों की पुष्ट का मसा करना, ये सब भी सुन्नत है, तो ये हमें करना चाहिए। उसके ये है यानी अच्छा, किसी ने इमामा पहना हुआ है या टोपी पहनी हुई है और उस पर अगर मसा किया तो आपका मसा नहीं होगा, इसी तरह दुपट्टे पर मसा किया तो नहीं होगा। हाँ अलबत्ता वो इमामा हालांकि ऐसा होता ही नहीं, लेकिन ये दुपट्टे में एक मसला आ सकता है कि अगर किसी ने यानी औरत ने दुपट्टा ओढ़ा हुआ है और दुपट्टे ही पर गीला हाथ रखा, वो दुपट्टा इतना बारीक था, इतना बारीक इतना पतला था कि उसने हाथ रखा तो उसकी तरी सर तक पहुंच गई, उसका गीलापन सर के बालों तक पहुंच गया तो मसला हो जाएगा। हमारे लिए बेहतर ये कि हम हटा ही दें। अच्छा बहुत से लोग मसला पूछते हैं कि टोपी उतार कर क्या है दुपट्टा उतार कर वुजू करें तो होगा कि नहीं होगा, खासतौर पर हमारे भाइयों में तो नहीं लेकिन औरतों में ये मसला होता है कि भाई दुपट्टा अगर उतार दिया सर खुला है तो फिर वुजू होगा कि नहीं होगा, तो वुजू होगा, इसलिए कि वुजू को दुपट्टे से कोई लेना देना नहीं है। हाँ अगर कोई यानी गैर महरम सामने हो तो फिर उसके सामने आसा है यानी आसा को खोलना जायज़ नहीं है, तो फिर वहाँ ऐसा तरीका इख्तियार करें कि जिसमें आसा भी ना खुलने पाए और वुजू भी हो जाए, तो वहाँ ये कर सकते हैं कि अंदर ही अंदर से यानी थोड़ा सा ऐसे ही उठा के अंदर हाथ डाल के करके वापस बंद कर ले ताकि बाल भी नजर ना आए। इसी तरह औरतों के लटकते बाल जो होते हैं ये भी औरत है, औरत के लटकते हुए बाल भी औरत है यानी कि छुपाने की चीज़ है। जिस तरह हमारे लिए राने हैं, हमारी राने हैं या हमारे नाफ से लेकर हमारे घुटनों का जैसा हिस्सा हमारा है वैसे उनके लटकते बाल हैं, जैसे हमको ये छुपाना जरूरी है वैसे उनको बाल छुपाना जरूरी है। इतना सख्त हुक्म है कि दुपट्टा इतना बारीक हो कि उसमें से बाल का कलर दिखता हो ना तो उनके लिए जायज नहीं है, उन पर अल्लाह की लानत होती है। ये इतना सख्त मसला है कि बालों को भी छुपाना है और जिस्म तो छुपाना है, ये सिर्फ नमाज में वो नमाज पढ़े तो उनके चेहरे की टिकिया ये खुली रहेगी, चेहरे की टिकिया ये खुली रहेगी और दोनों हाथ सिर्फ ये कलाइयों तक ये खुले रहेंगे और पैर की पुष्ट जो है वो खुली रह सकती है, इतना हिस्सा खुला रह सकता है, उसके अलावा उनका पूरा बदन औरत है। बहरहाल तो इस तरह से हम मसा कर लेंगे, औरत ने अगर लटकते बालों पर मसा किया तो उनका मसा नहीं होगा, उन्हें भी यहाँ सर पर सर के बालों पर मसा करना है।
ये याद रखे, सर के बालों पर मसा करना है। हमारे लंबे बाल है और हमने लंबे बालों पर मसा किया, हमारा मसा नहीं होगा। और ख़ासतौर पर अगले सर का, हमारे हम हनाफ के नज़दीक अगले सर का मसा ये सुन्नत है और वहीं पर मसा करना चाहिए। उसके बाद पैरों को टखनों समेत धोना, पैरों को टखनों के साथ धोना यानी कि ऊपर तक धोना। तो ये जैसे हाथ धोए हैं वैसे पैर भी धोने हैं टखनों समेत, वहाँ भी एक बाल के बराबर भी कोई जगह बाकी नहीं बचनी चाहिए। और इसी तरह से यानी उसकी उंगलियों में भी खिलाल करने, अगर पानी ना पहुंचता हो, उंगलियां बहुत ज़्यादा मिली मिली हुई हो तो खोल खोल कर अंदर पानी पहुँचाएँ कि अगर वहाँ पानी ना पहुँचा तो नहीं सुना। इसी तरह से एड़ियाँ, ख़ासतौर पर ध्यान रखें कि एड़ियों में भी ऊपर तक पानी पहुँचे, ऊपर तक यानी एड़ियों के ऊपर बिल्कुल टखनों से ऊपर तक यहाँ तक पानी पहुँचना चाहिए। बहुत से लोग पैर यूँ नल के नीचे रखा और थोड़ा यूँ किया थोड़ा यूँ किया, यहाँ पीछे का हिस्सा एड़ियों का ये खुश्क रह जाता है जल्दी जल्दी में, जब जल्दी से वजू करो तो ये हाल होता है, तो उसका खास एहतमाम और लिहाज रखें। अच्छा, कोई बंदा जो है खुद से वजू या वजू खुद से नहीं किया, खुद से नहीं किया, एक है कि हम खुद से धोते हैं, खुद से धोया नहीं, बारिश बरसी और उसके आसाए वजू धुल गए, उस पर से पानी बह गया, चेहरे पर से भी धुल गया, हाथों पर से भी, पैरों से भी, तो उसका वजू हो जाएगा, वो नमाज पढ़ सकता है, उसका वजू हो गया। इसी तरह किसी ने नदी में छलांग लगाई या दरिया में गया और आसाए वजू सारे आसाए वजू से पानी बह गया तो उसका भी वजू हो जाएगा, उसका भी वजू हो जाएगा। और तो ये अगर उसने यानी कि वजू की नीयत उसने कर ली। अच्छा, वजू में नीयत ये शर्त यानी है सवाब हासिल करने के लिए, अगर किसी ने बगैर नियत के वजू किया तब भी नमाज पढ़ सकता है, तब भी उसकी नमाज हो जाएगी, हमारे नज़दीक नमाज पढ़ सकता है, लेकिन उस पर उसे सवाब नहीं मिलेगा, उस वजू करने का सवाब नहीं मिलेगा। तो सवाब अगर चाहिए तो पहले नियत करें। अच्छा, नियत आपको अरबी में याद ना हो तो सिर्फ इतना कि मैं नमाज पढ़ने के लिए वजू कर या तहारत बाकी हासिल करने के लिए वजू करता हूँ, इतनी नियत दिल में होनी चाहिए कि नियत नाम है दिल के इरादे का, तो इतनी नियत कि मैं पाकी हासिल करने के लिए वुजू करता हूँ, इतनी दिल में नियत रखें और हर अज़ू को धोते वक्त ये नियत रखें। और आज़ा को पैदर पै धोए, पैदर पै धोए ये भी सुन्नत है। पैदर पै धोने का मतलब ये कि एक अज़ू धोया उसके बाद वो सूखे उससे पहले यानी सूखने से पहले पहले दूसरा अज़ू धो लिया जाए, ये सुन्नत है। तो आप यानी इसी तरह तरतीब भी सुन्नत है, यानी पहले दोनों पहले चेहरा धोना, फिर दोनों हाथों को कोहनियों समेत धोना, फिर सर का मसा, फिर पैर धोना, ये भी सुन्नत है हमारे नज़दीक। इमाम शाफ़ी के नज़दीक फ़र्ज़ है, वहाँ तरतीब ज़रूरी है, तो उनके उनका मसला अलग है। हमारा मसला ये कि अगर हमने उल्टी तरतीब भी कर दी ना, इधर उधर भी कर दी, तब भी वजू हो जाए। एक बंदा वजू करने बैठा, जल्दी से हाथ धोए, फिर मुँह धोया, अब उसने उसके बाद पैर धो लिए, या पहले आकर पैर धोए, फिर मुँह धोया, फिर सर का मसा कर लिया, फिर हाथ धोए, तब भी उसका वजू हो जाएगा। तरतीब ये सुन्नत है कि सुन्नत तरीके से करोगे सवाब मिलेगा, सुन्नत पर अमल करने का सवाब, ये सवाब एक्स्ट्रा है। और हम इतने ज़्यादा सवाब के ज़खीरे लेकर तो बैठे नहीं कि हमको सवाब की ज़रूरत नहीं है, चलो मारो खिलाफ सुन्नत, है ना। अच्छा, जानबूझकर खिलाफ सुन्नत की आदत डालना ये बुरा है, ये बुरा है, और उस पर यानी एताब है तो शरीयत को नापसंद है। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम उसमें भी सुन्नत मौकेदा को छोड़ना तो फिर तो अजाब भी होगा, तो चाहिए ये कि हम जो है वो सुन्नत मौकेदा छोड़ने की आदत यानी कुल्ली नाक में पानी डालना ये सब सुन्नत मौकेदा, अगर इनको छोड़ने की आदत कभी करता ही ना हो तो फिर गुनहगार भी होगा और उस पर अजाब भी होगा। लेकिन अगर बाई चांस कभी ऐसा हुआ कि शॉर्ट टाइम है जल्दी से उसने सिर्फ चार आज़ा धोए फर्ज आज़ा, तब भी उसका वजू हो जाएगा। अच्छा, उसने तरतीब उलट दी, कुल्ली लास्ट में की, नाक में बाद में पानी डाला, पहले चेहरा धो लिया, फिर ये धो लिया, फिर वो, तो तरह कोई फर्क नहीं आएगा। इसी तरह एक मसला लोग ये पूछते हैं कि अगर किसी की सत्र देख ली, सत्र तो वजू टूटेगा या नहीं टूटेगा, तो हम अपनी सत्र देखें या किसी और की सत्र देखें, वजू नहीं टूटेगा। आईने में देखने से भी वजू नहीं टूटेगा, आईने में देखने से बहुत से लोग कहते हैं आईने में देखो तो वजू टूट गया, गाली देने से वजू नहीं टूटेगा। अलबत्ता ये है कि गाली दी या गाना गाया तो उसके बाद आपको चाहिए कि आप वजू कर लें, मुस्तहब है, वजू टूटा नहीं, वजू नहीं टूटा। आप नमाज पढ़ोगे तब भी आपकी नमाज होगी, लेकिन मुस्तहब यह है कि चूंकि तुमने ऐसा गलत काम किया है तो दोबारा वजू कर लो, दोबारा कर लो, ये एक मुस्तहब है, लेकिन उससे वजू टूटता नहीं है। तो अपनी सत्र या किसी और की सत्र देखने से, चाहे औरत की हो चाहे मर्द की हो, किसी की भी सत्र, किसी के घुटने देखने से या किसी यानी आईने में देखने से या गाना गाने से या गाली बोलने से, इन सारी चीजों से वजू नहीं टूटता,
किन चीजों से वजू टूटता है मैं बाद में बताता हूँ, बहरहाल इन चीजों से वजू नहीं टूटेगा। तो आप ये यानी आपका वजू हो गया। अब जो है ये वजू की जितनी सुन्नतें हैं उन सुन्नतों पर, अब वजू की सुन्नतों में ये है सबसे अच्छा, मैं ये कह रहा था कि पहले तो नियत कर ले, और नियत यह है कि नवैतु अन अतवद्दा लिरफ़ई हदस, नवैतु अन अतवद्दा लिरफ़ई हदस, मैं नियत की मैंने, आप यानी उर्दू में कहेंगे नियत की मैंने वजू करने की रफ़े हदस के लिए, हदस दूर करने के लिए, जो गंदगी नापाकी आई है मेरे अंदर उसे दूर करने के लिए। तो ये नियत करें कि नवैतु अन अतवद्दा लिरफ़ई हदस, बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम, बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह अला दीन इस्लाम, बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह अला दीन इस्लाम, ये आप यानी कर लें, ये सुन्नत है, ये अगर आपने कहा तो ये अच्छी मुस्तहब बात है। तो शुरू में बिस्मिल्लाह पढ़ना ये भी सुन्नत है कि आप इब्तिदा करें तो सुन्नत बिस्मिल्लाह से करें। इसी तरह हर अज़्व को दाहिनी तरफ से पहले धोना ये भी सुन्नत है कि पहले दाहिने से शुरू करें, हर बात पहले दोनों हाथों को धोना ये भी सुन्नत है, यानी वुजू करने से पहले पहले दोनों हाथ धो लें, पहले दोनों हाथों को धो लें, ये सुन्नत। उसके बाद आप कुल्ली करें, तीन चुल्लों से कुल्ली करें और पूरा पानी मुँह में घुमाएं, ये भी सुन्नत है। उसके बाद तीन मरतबा कुल्ली की, उसके बाद तीन मरतबा नाक में पानी डालना, पानी चलाना, ये भी सुन्नत है। कुल्ली में अगर रोजेदार ना हो तो गरारा करना, ये सुन्नत है। और अगर रोजा ना हो तो नाक में, नाक की नरम हड्डी तक पानी पहुंचाना, ये सुन्नत है। नहीं भी पहुंचा तो भी वजू हो जाएगा, वो मसला गुस्ल का है कि गुस्ल नहीं होगा, लेकिन यह कि वजू हो जाएगा। यानी ये हम हर अज़्व को दाहिनी तरफ से हम धोएं, और इसी तरह से हम पांच जगह बैठकर वजू करें, पांच जगह बैठकर वजू करें, ये भी सुन्नत है। नापाक जगह अपना वजू का पानी न गिराएं, ये सुन्नत है। इसी तरह से हर यानी कि जहाँ भी अगर कोई गंदगी लगी हो उसे पहले साफ कर लेना या धो लेना, ये भी सुन्नत है। यानी अगर गंदगी कहीं थोड़ा बहुत लगा हो या अंदेशा हो तो उसे साफ कर लेना। इसी तरह से वजू के बाद उसका बचा हुआ पानी, यानी अगर लोटे से वजू करें उसमें थोड़ा सा पानी बच गया तो वजू का बचा हुआ पानी खड़े होकर, खड़े होकर आप उसे थोड़ा सा पी लें, थोड़ा सा पी लें, खड़े होकर पिए, ये सुन्नत है। और इसमें बहुत सी बीमारियों से शिफा है, बहुत सी बीमारियों से शिफा, तो उसे भी नहीं। इसी तरह से आप जो है वुजू के बाद जो है आसमान की तरफ नजर उठाकर कलमे शहादत पढ़ें, ये भी सुन्नत है। वुजू करने के बाद आप खड़े हो गए तो आसमान की तरफ चेहरा करके, अब किसी के यानी वुजू खाना जो है वो मस्जिद में है और आसमान नहीं नजर आ रहा है, तब भी आप आसमान सर ऊपर उठाकर कलमे शहादत पढ़ लें, है ना। तो और अगर आसमान नजर आता हो तो आसमान की तरफ निगाह उठाकर आप कलमे शहादत पढ़ें, ये भी सुन्नत है और इस पर भी आपको सवाब मिलेगा। इसी तरह से यानी नाक में तीन मरतबा पानी डालना, सीधे हाथ से डालना, पानी चलाना और फिर उल्टे हाथ से साफ करना। इसी तरह हर वजू से पहले यानी हर वजू में मिसवाक करना, ये भी सुन्नत है। बल्कि अल्लाह के रसूल तो फरमाते हैं कि अगर मेरी उम्मत पर भारी ना होता, शाख ना होता यानी बहुत भारी ना पड़ता, तो मैं हर नमाज के वक्त या हर वजू के लिए मिसवाक को, हर नमाज के वक्त मिसवाक करना लाजिम कर देता, ज़रूरी कर देता। लेकिन ये कि ज़रूरी नहीं है, तो सुन्नत है हर वजू में मिसवाक करें अगर मिसवाक अवेलेबल हो। और मिसवाक जो है या तो नीम की होनी चाहिए या पीलू की होनी चाहिए या जैतून की लकड़ी की, जो भी कड़वा दरख्त हो उसकी मिसवाक हो तो अच्छी बात है, खुशबूदार फूलों वाले यानी दरख्त की ना हो, तो कड़वे दरख्त की मिसवाक और उससे आप मिसवाक करें, ये मुस्तहब है। और मिसवाक के मसाइल इंशाल्लाह फिर कभी यानी उसको हम लेंगे, मिसवाक के मसाइल को, मिसवाक करना ये सुन्नत है। और अगर मिसवाक ना हो तो उंगली से या किसी खुरदुरे जाड़े मोटे कपड़े से साफ कर लें और दांतों को अच्छे से साफ कर लें ताकि आपके मुंह की बदबू जो है वो जाहिर हो जाए। और अगर मुंह से बदबू आती हो तब तो फिर मिसवाक करना आपके लिए कंपलसरी हो जाता है, यानी जरूरी हो जाता है। मिसवाक से मतलब आती है कि या तो मिसवाक करें, आप ब्रश करें या आप उंगली से कुल्ली करें, जैसा भी करें, लेकिन बदबू को जाहिर करना ये आपके लिए जरूरी होगा। इसी तरह आपके पास बड़ा बर्तन है, बड़ा बर्तन उसके साथ आप वजू करने बैठे और आपके पास कोई छोटा बर्तन पानी लेने के लिए नहीं है, तो अब आपके लिए तरीका यह है कि आप उल्टे हाथ से पहले सीधा हाथ धो लें, यानी उंगलियों से आप उंगलियों के पोर से आप पानी लें और उससे सीधा हाथ पहले धो लें, अब सीधा हाथ डालकर उल्टा हाथ धो लें,
अब सीधा हाथ आप इतना डाल सकते हैं, तो इतना हाथ डालकर अब आप पानी लेकर उल्टा हाथ धोए, अब दोनों हाथों से पानी ले लेकर आप वजू कर सकते हैं। अगर बगैर धोए, हाथ बगैर धोए अगर आपका हाथ पानी में चला गया तो पानी मुस्तमल हो जाएगा। अगर आपके हाथ पर गंदगी नजासत लगी होगी, नापाकी लगी होगी, तब तो पानी नापाक हो जाएगा। लेकिन आपके हाथ पर कुछ नहीं लगा, लेकिन आप बेवजू हैं और आपने अपना हाथ डायरेक्ट पानी के बर्तन में आपका लग गया, उंगली के पोर ही सही जरा सही सही लग गया, तो वो पानी अब वजू के लायक नहीं रहेगा। अब आप उससे वजू नहीं कर सकते, वो माय मुस्तमल हो गया, उससे आप वजू नहीं कर सकते। तो यहाँ इस बात का ख्याल रखें। इसी तरह गुस्ल में भी है कि आपके हाथ, यानी बहुत से लोग होते हैं कि गुस्ल के लिए आपने पानी गर्म पानी डाला, फिर नल चालू करके ठंडा पानी डाला, अब वो चेक कर रहे हैं कि पानी बराबर है कि नहीं। जैसे ही हाथ डाला अब वो गुस्ल के काबिल पानी नहीं रहा, अब पानी चेंज करो, है ना। तो आप हाथ न डालें, या ये करें कि पहले हाथों को, दोनों हाथों को यहाँ तक धो लें, अब हाथ डालेंगे तो कोई हर्ज नहीं होगा। तो इसकी यानी बड़ी एहतियात बरतने की जरूरत है। आम तौर पर लोग इसमें मुब्तला हैं कि पानी कितना गर्म हुआ वो चेक करने के लिए, या पानी बराबर है कि नहीं वो चेक करने के लिए हाथ डालकर चेक करते हैं। अगर बगैर धुला हाथ है और बेवजू वाला, यानी बेवजू का बगैर धुला हाथ है, तो फिर आपका पानी मुस्तमल हो जाएगा, वजू और गुस्ल के लायक नहीं रहेगा। अच्छा तो हमने मिसवाक भी कर ली, नाक में तीन मतलब पानी डाला, उल्टे हाथ से आप अपनी नाक के अंदर उंगली डालकर, चुंगियां डालकर आप नाक को भी साफ कर सकते हैं, बल्कि करनी चाहिए, उंगली यानी डालकर साफ कर लें और उससे छिड़क लें जो भी है, तो वो उल्टे हाथ से ये काम करें। उसके बाद नाक में पानी डालने के बाद अब आपको अपना पूरा चेहरा धोना है, फिर उसके बाद आपको दोनों हाथ कोहनियों समेत धोने, सर का मसा करना है, बल्कि हाथ कोहनियों समेत धोने, उसके बाद आपको चौथाई सर का मसा करना है, उसके बाद दोनों पैरों को धोना, ये आपका वुजू हो गया। ये और उसमें जो सुन्नतें थी, जो मुस्तहबात थे, वो सब भी बीच बीच में आ गए कि आपको कैसे वुजू करना है, दाहिनी तरफ से करना, ये करना, वो करना, वो सारी चीजें भी आ गई। अब वुजू को कौन कौन सी चीजें तोड़ देती है, एक ये चीज है कि किन किन चीजों से वुजू टूटता है, उसके ताल्लुक से कुछ बातें बता देता हूँ। पाखाना करने से, पेशाब करने से और बदन से खून निकलकर बहने से, खून पी या पानी यानी पीला पानी, ये सारी रुतुबतें निकलकर बहने से वुजू टूट जाएगा। औरत और मर्द के आगे या पीछे के मकाम से कोई भी चीज निकलेगी वुजू टूट जाएगा, कोई भी चीज निकलेगी तो वजू टूट जाएगा। हाँ अलबत्ता हवा जो है वो सिर्फ पीछे के मकाम से निकलेगी तो वजू टूटेगा, अगर आगे के मकाम से हवा निकली तो वजू नहीं टूटेगा। हालांकि आगे के मकाम से निकलने वाली हवा का हमें पता भी नहीं चलता, हवा तो निकलती है लेकिन हमें पता नहीं चलता, लेकिन बाई चांस अगर किसी को पता चले तो उसका वजू नहीं टूटेगा, सिर्फ पीछे के मकाम से हवा निकले तो वजू टूटेगा। तो वजू यानी कि हवा निकलने से वजू जाता रहेगा। और अगर मर्द का यानी खतना नहीं हुआ है और मर्द के अंदर से कोई चीज निकली और खतने यानी अभी नहीं हुआ, इसलिए वो चमड़ी के अंदर रुकी रही, तब भी उसका वजू टूट जाएगा। इसी तरह से अगर हमें मुंह भरकर वॉमिट हुई, वॉमिट अगर मुंह भरकर हुई हो, वो खाने की वॉमिट है या पानी की सही, लेकिन अगर मुंह भरकर का मतलब ये होता है कि हम उसे इतनी आई कि रोक ना सके, मुंह में रोक ना सके, निकल ही जाए, हमारे अंदर इतनी ताकत ना हो कि हम उसे रोक सके, हमारे काबू से बाहर हो जाए, इतनी अगर वॉमिट है, कह है, तो इसे कहते हैं मुंह भर कर होना। तो ये मुंह भर कर अगर वॉमिट हुई तो आपका वजू टूट जाएगा। खून या पी या पीला पानी, ये सारी चीजें बदन के किसी भी हिस्से से अगर निकल कर बहा तो आपका वजू टूट जाएगा कहीं से भी, यानी हर उस जगह कि जहां वुजू और गुस्ल में धोना फर्ज है वहां अगर बहेगा तो आपका वुजू टूट जाएगा। ये इस अगर कोई ऐसी जगह है कि जहां वुजू और गुस्ल में धोना फर्ज नहीं है, अगर वहां खून पी कोई भी चीज निकल कर बही तो फिर आपका वुजू नहीं टूटेगा। मिसाल के तौर पर आग का ठेला, आग के अंदर का हिस्सा, उसमें उसको धोना वुजू में या गुस्ल में जरूरी नहीं है। आग के अंदर का हिस्सा, ये जो सफेद काला हिस्सा है आपका ठेला, उसे धोना वुजू और गुस्ल दोनों में जरूरी नहीं है। तो उसके अंदर कोई फोड़ी हो गई थी और वो फटी और उसका खून बहकर या पीप बहकर अंदर ही रह गया, तो आपका बाहर नहीं निकला तो आपका वुजू नहीं टूटेगा। कान के अंदर, बिल्कुल अंदर कान के अंदर जो है जख्म हो गया, तो वहां से खून बहकर बाहर नहीं निकला, अंदर ही रह गया, अंदर ही रहा, तो फिर आपका वुजू नहीं टूटेगा। लेकिन अगर ऐसी जगह है जो वुजू और गुस्ल में धोना जरूरी है और वहां पर अगर बहकर बहा तो फिर आपका वुजू टूट जाएगा, आपको दोबारा वुजू करना होगा।
इसी तरह से अगर आपने थूका या कोई चीज खाई और उस खाने के यानी आपने एप्पल खाया या जमरूद अमरूद खाया और तोड़ा, तो आप उस पर यानी थोड़ा सा जहां से आपने दांत लगाकर तोड़ा उसमें थोड़ा खून का निशान आया, इससे वजू नहीं टूटेगा। इसलिए आपने थूका और थूक में हल्का सा खून है, हल्का सा, तो फिर उस सूरत में भी आपका वजू नहीं टूटेगा। आपने उंगली से या ब्रश से अगर किया और थोड़ा सा खून आ गया तो फिर आपका वजू नहीं टूटेगा। लेकिन अगर ज्यादा हुआ, ज्यादा का मतलब ये अगर खून खालिब हो, यानी कि पूरा थूक लाल हो गया हो तो आपका वजू टूट जाए। आपने थूका और थूक लाल लाल निकला, आपका वजू टूट जाएगा। और अगर वो थूक पीला है, यानी कि सफ़ेद और लाल मिलने से हल्का पीला हो गया, तब भी आपका वजू नहीं टूटेगा। जब खून यानी बज़ाहिर नज़र आए कि थूक लाल हो गया तो आपका वजू टूट जाएगा। इसी तरह से बंदे के यानी जिस्म से कोई कीड़ा निकल आया, जख्म से कीड़ा निकला, अगर मुंह से कीड़ा निकले, मिसाल के तौर पर अंदर से उल्टी हुई और उल्टी में सिर्फ कीड़े ही निकले, सांप निकला या कीड़ा निकला, बड़े बड़े या तो कभी कभी किरम निकलते हैं या कभी छोटे छोटे भी निकलते हैं, लेकिन अगर वो उसकी उल्टी हुई, मैंने तो देखी एक बच्चे को यानी इस तरह की उल्टी हुई थी, तो वो यानी कीड़े बाहर आए, तो अगर उस कीड़े के साथ चिकनाहट भी है, यानी कि उसमें पानी भी मौजूद है या उल्टी भी, वॉमिट भी मौजूद है, कीड़ों के साथ सिर्फ कीड़े हैं, आपका वजू नहीं टूटेगा। लेकिन अगर साथ में कुछ रुतूबत भी निकली तो अब देखा जाएगा कि वो मुंह इतनी है कि मुंह भर जाए, इतनी है कि नहीं, अगर इतनी ना हो तो वजू नहीं टूटेगा। ये यानी कि वजू को तोड़ने वाली चीजें इतनी थी। अच्छा, इसी तरह से जख्म में या फोड़ी फुंसी हो गई, उसमें से खून सिर्फ निकला या सुई लगी तो खून सिर्फ चमका, सिर्फ उभर कर अपनी जगह पर खड़ा रह गया, तो आपका वजू नहीं टूटा। लेकिन अगर निकल कर बह गया, आपका वजू टूट जाएगा। या आपने उसे यानी जैसे उभरा, आपने दबाया, उभरा, थोड़ा सा उभरा, वजू नहीं टूटा था, आपने धीरे से कपड़े से साफ कर लिया, फिर थोड़ा सा ऊपर आया, फिर आपने साफ कर लिया, फिर थोड़ा सा ऊपर आया, फिर साफ कर लिया, ऐसे साफ करते गए आपने उसको बहने ही नहीं दिया। अब देखेंगे कपड़े को कि क्या कपड़े में इतना खून है कि अगर मैं साफ न करता तो बह जाता, अगर इतना है तो आपका वजू टूट गया, ये नाकिस वुजू होगा। अच्छा, बलगम की कह हुई, खाने पीने की यानी पानी की, पित्त की या खाने की, इन सब की कह हुई तब तो वुजू टूटा, लेकिन बलगम की कह हुई, बलगम यानी वो जो हमारा कफ जो होता है, उसकी अगर उल्टी हुई और सिर्फ बलगम निकला तो आपका वुजू नहीं टूटेगा, तब आपका वुजू नहीं टूटेगा। तो इन चीजों, इसी तरह आँख की बीमारी हो या आँख दुख रही हो, दुखती आँखों से या बीमारी की वजह से अगर आँखों से पानी बहता है तो ये भी वजू को तोड़ देगा, ये वजू को तोड़ देगा। इसी तरह औरत को इस्तेहासा का खून आएगा तो वजू टूट जाएगा, यानी इस्तेहासा का मतलब होता है कि पीरियड का भी नहीं है और बच्चे के पैदा होने के बाद का खून भी नहीं है, हर महीने जो पीरियड आते उसका भी नहीं है और बच्चा पैदा होने के बाद जो निकलता है वो खून भी नहीं है, उसके अलावा ऐसे बीमारी का खून है और उसकी शर्मगाह से निकल रहा है, तो उस सूरत में भी उसका वजू टूट जाएगा। उसने कोई कपड़ा रखा हुआ है और वो कपड़ा जब निकाला तो उसमें थोड़ा सा गीलापन आया, जब तक वो कपड़ा था वजू नहीं टूटा, लेकिन अगर कपड़ा निकाला उसमें थोड़ा सा खून लगा हुआ या कुछ चिकनाहट लगी हुई है तो वजू टूट जाएगा। अच्छा, औरतों को कुछ चिकनाहट निकलती रहती है तो उससे यानी कि वजू नहीं टूटेगा, वो चिकनाहट निकलती रहे, कपड़े में आती रहे, कपड़े में लगती रहे, तो उससे वजू नहीं टूटेगा। अलबत्ता हमारे मसी या वदी निकलने से वजू टूट जाएगा, मनी निकलने से तो गुस्ल ही टूट जाएगा, लेकिन मसी और वदी ये दो चीजें ऐसी हैं जिससे वजू टूटेगा। मसी जो है, अगर हम बीवी को अपने यानी गले लगाएं या बीवी से मुलायबत कर रहे हो, यानी बीवी से खेल कूद कर यानी खेल कर रहे हो, उसे यानी उसके साथ हो और उसमें अगर कुछ रुतूबत, कुछ पानी अगर निकल आता है, कुछ रुतूबत निकल आती है तो ये सिर्फ वजू को तोड़ेगी, और उसकी निशानी ये कि मनी निकलती है तो बंदा जो है, बंदे की शहवत टूट जाती है, यानी कि जो उसके यानी उसमें तनाव मौजूद था वो खत्म हो जाता है। और अगर मसी निकलेगी तो उसके आसा जो है वो ढीले नहीं हो जाएंगे, वो बंदा ढीला नहीं हो जाएगा, कमजोर नहीं पड़ जाएगा, बल्कि जैसा वैसे का वैसा रहेगा, लेकिन सिर्फ चिकनाहट महसूस होगी, तो इस सूरत में उसका सिर्फ वजू टूटेगा। और वदी जो है, ये तो मसी थी, वदी ये पेशाब करने के बाद कभी कभी थोड़ा सा चिकना पानी निकल आता है, पेशाब के बाद उसके बाद थोड़ा सा निकल आता है, तो इससे भी वजू टूटता है,
सिर्फ वजू टूटेगा और कुछ नहीं, तो तब हमें वजू करना होगा। ये जो ये चीजें थी कि जो वजू को तोड़ने वाली थी। अच्छा, इसी तरह से सोने से एक है मसला कि सोने से भी वजू टूट जाएगा, लेकिन कैसी नहीं कि बंदा ऐसा सोया, ऐसा सोया कि उसके आसा ढीले हो गए, यानी लेट कर सोया या ऐसी यानी टेक लगा कर सो गया, तब तो फिर वजू टूट जाएगा। लेकिन अगर वो बैठे बैठे सो गया, ऐसे बैठा बैठा सो रहा, तो वजू नहीं टूटेगा जब तक कि उस हाल में ना आ जाए कि उसकी सुरीन जमीन से उठ जाए, यानी जिस पर वो बैठा हुआ है, ये सुरीन है, वो जिस पर बैठा हुआ है वो जमीन से उठ जाए और उसे पता ना चले तो वजू टूट जाएगा। या किसी ऐसी चीज से टेक लगाकर सोया हुआ है कि वो चीज हटा लो तो गिर जाएगा, तो उस सूरत में भी उसका वजू टूट जाएगा अगर आंख लग गई तो। अगर बंदा कयाम में नमाज पढ़ते पढ़ते कयाम में सो गया, रुकू में सो गया या सजदे में सो गया, तो फिर उसका वजू नहीं टूटेगा। जब तक सोया आंख खुली वापस नमाज पढ़ने लगा, उसका वजू नहीं टूटेगा। लेकिन अगर सजदे में सो गया था और फिर गिर गया, सजदे में यानी हाथ गिर गए, पैर ढीला हो गया, तो फिर वजू टूट जाएगा। तो ये यानी कि सोने से भी वजू टूट जाता है, और सोने से ये सोना नींद जो है वो वजू को नहीं तोड़ती, वो वजू को नहीं तोड़ती, बल्कि वजू को तोड़ने वाली चीज जो है वो है बेखबरी। बेखबरी कि हमारे आसा ढीले हो गए थे, हमारे जो जोड़ थे ना, जोड़ अभी हमारे जोड़ टाइट है, जब हम सो जाएंगे तो ढीले हो जाएंगे, और जब हमारे आसा के जोड़ जो है वो ढीले हो गए तो अब अगर हवा बाई चांस निकल भी गई होगी तो हमको पता नहीं चलेगा। अभी अगर निकलेगी तो हमको पता चलेगा कि हाँ हवा निकल रही है या निकली, तो ये पता चलेगा। अगर सो गए और आसा ढीले हो गए तो फिर हमें पता नहीं चलेगा, तो इसलिए सोने से वजू टूट जाएगा। तो बहरहाल इसी तरह नमाज में जोर से हंसा कह कहा लगाकर, यानी इतनी आवाज से कि बाजू वाले ने सुन लिया, तो हमारे नजदीक वजू टूट जाएगा। इतनी जोर से हंसा, यानी नमाज पढ़ रहा था और कोई कुछ हुआ और उसको हंसी आ गई कुछ देखकर या कुछ याद करके, इतनी आवाज से कि बाजू वाले ने सुन ली, इतनी आवाज से कि बाजू वाले ने सुना, तो फिर उसका वजू भी टूट जाएगा। नमाज तो टूटेगी लेकिन साथ में वजू भी टूटेगा, जाकर वजू करके आए। और अगर इतनी आवाज में हंसा कि सिर्फ खुद सुना, बाजू वाले ने नहीं सुना, इतनी आवाज से हंसा, तो उस सूरत में उसकी नमाज टूटेगी, वजू नहीं टूटेगा। और सिर्फ मुस्कुराया तो मुस्कुराने से ना वजू टूटा ना नमाज टूटी, मुस्कुराने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इसी तरह यानी कहा जोर से अगर हंसेगा नमाज में, और वो भी रुकू सजदे वाली नमाज में अगर जोर से हंसेगा तो नमाज टूटेगी। अगर नमाज जनासा में जोर जोर से हंसने लगा आवाज के साथ, तो नमाज तो टूटेगी लेकिन वजू नहीं टूटेगा, इसलिए कि उस पर रुकू सजदा नहीं है। और नमाज के बाहर जोर जोर से हंसेगा तब भी वजू नहीं टूटेगा। लेकिन ये कहा लगाने से या इस तरह की चीजों के करने से कि जिनसे वजू टूट जाता है, बात यानी नमाज में टूट जाता है, या जो चीजें खिलाफ अदब है जैसे कि गाली देना, गाने गाना वगैरह वगैरह, तो उसके बाद वजू कर लेना बेहतर है, अच्छी बात, ये मुस्तहब है। वजू टूटा तो फिर भी नहीं है लेकिन कर ले। बहरहाल ये यानी कि वजू को तोड़ने वाली चीजें थी।